तो हेलो बड़े लोग, आज हम लोग बात करने वाले सोफिया अंसारी के बारे में। चलो भाई उनसे ही सुनते हैं वो कौन सा काम करती हैं। काम ऐसा करो कि लोग कहे 150 रुपया देगा। अच्छा भैया, तो ये काम करती हैं। अरे मैडम, ये भी बता दो, आप काम करते समय आप आवाज कैसे निकालती हैं? बोल दे तू। अच्छा मैडम, आप इतना बता दिया तो अब ये भी बता दो कि आपकी और हमारी रात में क्या फर्क है? तुम्हारी और मेरी रात में बस फर्क इतना है, तुम्हारी सो के गुजरी है, हमारी रो के गुजरी है। अब क्या करे भाई, इनकी रातें रो रो कर गुजरेंगी ही जब 150 रुपया का काम करेंगी तो।